Sometimes all you need is a bike, an open road and peace. Let's ride. शाम के 6 बज चुके हैं और निकलते हैं हम एक पीसफुल राइड पे। दोनों तरफ हरियाली, खेतों की खुशबू और बिल्कुल साइलेंट रोड। यही तो है रियल राइडिंग का फीलिंग। नो ट्रेस, नो नॉइज, जस्ट मी एंड माई बाइक, वंडरफुल रोड। कीप राइडिंग एंड कीप एक्सप्लोरिंग, शेप राइडिंग। फॉलो ट्रिपल एस राइडर इंडिया।